ये वीडियो खास किया वालों के लिए। ये किया सेल्टोस हमारे पास में स्टेयरिंग कॉलम के नॉइस के रिलेटेड प्रॉब्लम के लिए आया था। ये गाड़ी जब खराब रास्ते पर चलती थी तो स्टेयरिंग कॉलम की साइड से बहुत ज़्यादा किटकिट किटकिट की आवाज़ आती थी। तो इसका स्टेयरिंग कॉलम के अंदर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आया है। स्टेयरिंग कॉलम के अंदर वार्म शॉप, जिसको रिडक्शन गियर भी बोलते हैं, इसके लिए पूरा चेंज करने के लिए पूरा स्टेयरिंग कॉलम वगैरह डिसमेंटल मारना पड़ता है। तो इसका ये पूरा प्रोसेस है। शोरूम वगैरह में पूरा असेंबली चेंज कर देते हैं, लेकिन हम ये स्टीयरिंग कॉलम में सिर्फ और सिर्फ इसमें जो रिडक्शन गियर बोलते हैं, शिबू भाई बता दो इस साइड में, तो इसमें सिर्फ और सिर्फ रिडक्शन गियर चेंज होगा। तो आप देख सकते हैं नया वाला वार्म शॉप इस टाइप का आता है इसका। तो हमने बहुत सारी गाड़ियों में वार्म शॉप, जिसको रिडक्शन गियर भी बोलते हैं, बहुत सारी गाड़ियों में चेंज किया। अब तक के कुछ भी प्रॉब्लम नहीं, 101% प्रॉब्लम सॉल्व। ये प्रोसेस पूरा फाइनल होने के बाद में ये किया सोनेट में जो दिक्कत आ रही थी, जैसे स्टीयरिंग कॉलम में जो नॉइज़ आ रहा था, वो प्रॉब्लम प्रॉपर तरीके से सॉल्व होगा। अगर आपकी भी कार में इसी तरीके की प्रॉब्लम है तो हमारे वर्कशॉप पे विजिट दे और हमारे इंस्टा पेज को लाइक करें, फॉलो करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।